अस्सलाम वालेकुम ख़वातीनो हज़रात। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मक्का मुकरमा से एक दफ़ा फिर आप सबको खुशामदीद। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं मक्का मुकरमा में जो होटल है उसका टूर आपको करवाऊंगा। आलमोस्ट ये अजीज़िया का इलाका है, सदरन अजीज़िया का इलाका है ये, और यहाँ पर तकरीबन सारे एक जैसे होटल हैं। बहुत ही साफ़ सुथरा, नीट, क्लीन और बहुत ही बेहतरीन जो है ना होटल है। सिर्फ ये है इसमें कि आपको शटल सर्विस से बैतुल्लाह शरीफ जाना पड़ता है, जिसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है। बाकी जो सर्विसेज के लिहाज से देखा जाए तो ये बहुत ही बेहतरीन होटल है। इस होटल का नाम है हिदाया टावर्स। ये आगे आ रहा है, तो अब इसमें चलते हैं अंदर और आपको रिसेप्शन से लेके फिर ऊपर 19th फ्लोर पर मेरा कमरा है, तो वहाँ तक आपको टूर करवाता हूँ आज। जहाँ तक रूम रेंट का सवाल है तो हमने 21 दिन का पैकेज लिया था, 2,15,000 पर पर्सन। तो उसी में इसकी जो प्राइस वगैरह वो एडजस्ट है। ये आ गया जी हिदाया टावर्स। अंदर चलते हैं। ये रिसेप्शन है, लॉबी। आठ लिफ्ट्स हैं यहाँ पर, तो लिफ्ट का कोई मसला नहीं है यहाँ पर। 1 2 3 4 5 6 7 और 8। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ जो ग्लास वाली लिफ्ट है, ट्यूब, उससे जाऊँ। आपको मक्का शहर का जो है नज़ारा भी देखने को मिलेगा। ये लिफ्ट के अंदर आ गए। बहुत ही खूबसूरत मनाजिर। मौसम ज़रा साफ नहीं है। ये पहाड़ के पीछे क्लॉक टावर भी यहाँ से नज़र आ रहा होता है, ऊपर वाले फ्लोर से। और 19th फ्लोर आ गए। बहुत ही ज़बरदस्त साफ सुथरा होटल है। और ये है मेरा कमरा। ये है जी इसकी की हमने डाल देनी है। ये है, लाइट्स वगैरह ऑन हो जाएंगी। सबसे पहले वॉशरूम, बहुत ही नीट क्लीन, टॉवल्स भी फ्रेश पड़े हुए हैं, शावर, और ये साबुन और शैम्पू भी होटल की तरफ से, टॉवल्स भी होटल की तरफ से हैं। 5 टॉवल, यहाँ 5 बेड हैं, लेकिन हमने डबल बेड लिया हुआ है, तो मास्टर बेड इनके नहीं है। तो
हम 2 लोग ही हैं, तो 2 के लिए हमें ये कमरा मिला हुआ है। शुरू में ये कबर्ड है, कुरान पाक पड़ा हुआ है, अलमारी है और काफ़ी स्पेस है इसके अंदर, हैंगर्स वगैरह भी हैं, लॉकर भी पड़ा हुआ है नीचे। ये टेबल है एक, काफ़ी सामान हमारा बिखरा पड़ा है, ये खजूरें वगैरह ले ली हैं, बाकी सामान पड़े हैं। LED TV, ये बेड लगे हुए हैं, चार्जिंग पॉइंट हर बेड के साथ आपको मिल जाएंगे। और सबसे ज़बरदस्त यहाँ से जो मक्का शहर का नज़ारा है वो बड़ा ज़बरदस्त है। और यहाँ से क्लॉक टावर भी पहाड़ की ओट में झांक रहा है, ये देखें उसका टॉप नज़र आ रहा है यहाँ से। तकरीबन 15 से 20 मिनट जो हैं वो शटल सर्विस ले लेती है यहाँ से। क्लॉक टावर की जो बैक साइड पे पार्किंग है, कुदाई बस टर्मिनल पे हम जाते हैं और फिर वहाँ से क्लॉक टावर की जो बेसमेंट है उसके नीचे रास्ता बना हुआ है, पूरा पार्किंग है क्लॉक टावर की। नीचे होटल्स की एंट्रेंस भी है, काफ़ी सारे होटल्स हैं क्लॉक टावर के अंदर ही इटसेल्फ, बहुत सारे इंटरनेशनल होटल्स हैं। तो उनकी पार्किंग से गुज़रते हुए हम तकरीबन फिर 10 मिनट में पहुंच जाते हैं बैतुल्लाह शरीफ में। दो पेंटिंग्स भी हैं कमरे में और यहाँ का पूरे होटल का जो सेंट्रलाइज कूलिंग सिस्टम है, हीटिंग एंड कूलिंग सिस्टम, इसमें ये है कि यहाँ पर ये AC की डक्ट है और आप यहाँ इसको कंट्रोल भी कर सकते हैं। आप अपनी मर्ज़ी का जो है वो टेम्परेचर सेट कर सकते हैं और इसको ऑन और ऑफ भी कर सकते हैं। ये इसका कंट्रोल लगा हुआ है यहाँ पर, अभी 23.5 पे सेट किया हुआ है। ये इसका ऑन ऑफ बटन है और यहाँ से आप इसका टेम्परेचर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये कम हो गया, ये 24 भी ठीक है। और ये कमरे की लाइट्स वगैरह ऑन ऑफ करनी है, ये हो गया। और इसी तरह ये यहाँ पर वॉशरूम की लाइट्स ऑन ऑफ। अच्छा, ये पहले आपको दिखा दिया था। TV भी ये पड़ा है जनाब, TV का रिमोट। चलेंगे अभी तकरीबन बज रहे हैं 1:15। आज रश नहीं है इतना, वरना कल तो जनाब ये फ़र्श जो है वो नज़र ही नहीं आ रहा था, जुमा था, क्योंकि लोकल्स भी तमाम वीकेंड पे उम्रा करने के लिए आते हैं यहाँ पर, तो जुमे वाले दिन काफ़ी रश होता है। अभी आज इतना रश नहीं है इस वक्त, बस अभी थोड़ी देर में हम निकलेंगे असर की नमाज के लिए। तकरीबन हम 2 बजे यहाँ से निकल जाएंगे। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो होटल टूर्स के बारे में। तो ये है इसकी कॉरिडोर इस तरफ, और ये बाहर जो है वो डस्टबिन वगैरह, वेस्ट बिन जो है वो भी पड़ी हुई है। तो ये थी आज की छोटी सी वीडियो। इंशाल्लाह दोबारा जल्द ही किसी और वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए मक्का मुकरमा से अल्लाह हाफिज़। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।